दोस्तों, क्या आपको पता है कि हमारी धरती पर पहली बार बारिश कैसे हुई थी? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं। आज से लगभग 4.5 अरब साल पहले हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ था। इस समय के दौरान सूर्य से कई सारे मैटर अंतरिक्ष में आ गए थे, जैसे कि धूल और पानी। और जब धरती बनी तब यह पानी धरती की चट्टानों के अंदर समा गया। लेकिन पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेट हिलने की वजह से पृथ्वी के अंदर के ज्वालामुखी फटने लगे और कई सारे पहाड़ों का भी जन्म हुआ। इसकी वजह से चट्टानों में जमा हुआ पानी वाष्प के रूप में पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में जमा हो गया। और जब अर्थ वापस ठंडा होने लगा तब सारा जल वाष्प बनकर पृथ्वी पर वर्षा के रूप में गिरने लगा। और क्योंकि सभी महासागर उसी बारिश से बने हैं, तो माना जाता है कि वो बारिश धरती पर लगभग 10 लाख सालों तक चली थी। आपका इसके बारे में क्या मानना है, कमेंट कर बताएं। और इस मजेदार वीडियो के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।